अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, JN न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला भट्टी। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं मरी लारेंस रोड हाता नूर खान। जिस तरह के इर्द गिर्द के इलाकों में बारिशों का सिलसिला ज़ोरों शोर से जारी है, इसी तरह मरी में भी हाता नूर खान लारेंस रोड के ऊपर आर्मी के कंस्ट्रक्शन के काम की वजह से वहां के मकामी लोगों को मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बारिशों के पानी की वजह से मिट्टी रोडों पर आ गई और लोगों को अपने घरों में जाने के लिए तंग नदी नाले भी बंद और कब्रिस्तान को भी मज़ीद नुकसान पहुंच रहा है। इदारों की गफलत और अभी तक किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया। आला अफसरान से अपील है कि नदी नालों और रोडों को साफ किया जाए। मैं मौजूद हूँ आता मेन रोड हाता नूर खान पर। आप देख सकते हैं मकामी लोग यहाँ पर सरापा एहतजाज कर रहे हैं क्योंकि हालिया बारिशों के दौरान जो इनके घरों को नुकसान पहुँचा। जी जावेद साहब के कुछ कहना चाहते हैं। जी जावेद साहब। सर ये देख लें, हमारा गांव सारा जब्त में आ गया पानी के पीछे। फौज वालों ने रोड नाला बंद कर दिया है, मेन आगे रोड हमारी बंद कर दी है। पैदल जाने का रास्ता नहीं है, हम किधर जाएं। जी इनका ये कहना था कि ऊपर कैंट वालों ने जो कंस्ट्रक्शन का काम किया उनकी वजह से गांव वालों को बहुत ज़्यादा नुकसान किया हुआ है। आप सब देख सकते हैं कि रोड के ऊपर जो कंस्ट्रक्शन के लिए लाया गया मटेरियल पड़ा हुआ है, लाखों रुपए का ये मटेरियल पानी में जा चुका है, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। नालियाँ बंद हैं। नेशनल हाईवे वालों की बड़ी गफलत है इसमें और फरस वालों की भी, क्योंकि सारा मरी में होने वाले पिछले 3 सालों से जो कंस्ट्रक्शन की जा रही है सारा मटेरियल ला के नीचे नदी नालों में फेंका जा रहा है।